जय सीताराम। हमारे YouTube चैनल पर सभी का स्वागत है। आज बात करते हैं बहती हुई नाक का सर्दी जुकाम बुखार की। अगर आपके नाक बहुत बह रही है, ठीक नहीं हो रही, तो उसके लिए हम आपको एक मंत्र बताते हैं। इस मंत्र से आपको बहती हुई नाक से छुट्टी मिल जाएगी, बार बार छींकने से छुट्टी मिल जाएगी। मंत्र आपको सही सही जपना है। उसके बाद आप सर्दी से परेशान व्यक्ति आएगा, केवल आपको जो है थोड़ा सा 7 बार रिपीट करके फूंक मारनी है। बहती हुई नाक आपकी बंद हो जाएगी। रहना आपको रुई है तो किसी मंत्र को अभिमंत्रित कर दीजिए और नाक में छुआ दीजिए। चाहे जितनी भयंकर बहती हुई नाक आपकी हो, बंद हो जाएगी। मंत्र आप ध्यान से सुन लीजिए। पहले आपको मंत्र को कंठस्थ करना है, याद करना है। उसके बाद आपको किसी का झाड़ा करना है। मंत्र है ओम नमो आदेश गुरु का 4 आटी 4 घाटी, नीक नीक 84 घाटी, बह नीर भीजे चीर, नाक नाक धर खम्यो, श्री नरसिंह वीर नाग न रामे, तो माता अंजनी का दूध पिया हराम करे, मेरी भक्त गुरु का पूरो मंत्र ईश्वरो वाचा। ये पूरा मंत्र है। ये मंत्र केवल सर्दी जुकाम बुखार के लिए ही नहीं, अपितु ये सारे लोगों के लिए है। इसको आप पहले आप कंठस्थ कर लीजिए, याद कर लीजिए, फिर आप इसका जाप कर लीजिए। मंत्र एक बार फिर बोलते हैं। मंत्र आप ध्यान से सुनिए। ओम नमो आदेश गुरु का 4 घाटी 4 घाटी, नीक नीक 84 घाटी, बह नीर भीजे चीर, नाक नाक थाम्यो, श्री नरसिंह वीर नाक न थामे, तो माता अंजनी का पिया दूध हराम, मेरी भक्त गुरु की शक्ति, पूरो मंत्र ईश्वरो वाचा। मंत्र का आप जाप करेंगे तो आप तमाम सारे रोगों से छुट्टी दिला सकते हैं, किसी को भी, किसी को कहीं भी। जैसे आपका कान बह रहा है, कान में भी ये काम करेगा। और आपको बुखार बहुत आ रहा है, बुखार के लिए भी ये मंत्र काम करता है। इसकी सिद्ध करने की विधि यह है कि आप एक उसका आसन ले लीजिए, एक दीपक जला लीजिए। दीपक घी का होना चाहिए और उत्तर की तरफ आपका मुख होना चाहिए। इस मंत्र को आपको जपना है 108 बार। ओम नमो आदेश गुरु का 4 आटी 4 घाटी, नीक नीक है 84 घाटी, बह नीर भाजे चीर, नाक नाक थम्यो, श्री नरसिंह वीर नाक न थामे, तो माता अंजलि का किया दूध हराम करे, मेरी भक्त गुरु से पूर्व मंत्र ईश्वर वाचा। इस मंत्र से चाहे जितना भयंकर आपके बुखार हो, सर्दी हो, जुकाम हो, पसीना चलती हूँ, सब ठीक हो जाएगी। लेकिन आपको ये करना है, आपको 1100 बार जप करना है। एक दिन में आपको 108 बार जपना है। उत्तर की तरफ मुख करके घी का दीपक जलाना है और कुशासन पे बैठना है, साफ शुद्ध हो करके, और रुद्राक्ष की माला में करके। बिना रुद्राक्ष की माला से भी ये सिद्ध नहीं होगा। 11 दिन आप लगातार करिए। एक दिन में 108 बार ही जपना है। ये नहीं कि एक ही दिन में आप 11 बार जपिए, फिर भी आप धीरे धीरे जपना है। जप का समय आप 6 बजे से 7 बजे के बीच जप कर सकते हैं। 5 बजे से 7 बजे, 7 बजे के बाद आप जप ना करें। सुबह 7 बजे के बाद फिर मंत्र आपका ये सिद्ध नहीं होगा। सिद्ध करने का मंत्र यही है कि आप 4 बजे उठ जाइए, स्नान कर लीजिए, शुद्ध हो लीजिए, आसनी बिछा लीजिए, घी का दीपक जला लीजिए, बजरंगबली का स्मरण कर लीजिए। आप जिस भी आपका जो भी इष्ट हो देवता, उसका आप चिंतन कर लीजिए। उसके बाद आप जाप करिए। जब आपके 11 दिन पूरा हो जाते हैं तो फिर 108 बार आप हवन कर लीजिए। इससे आपका मंत्र सिद्ध हो जाएगा। हवन सामग्री जो आप इस्तेमाल करेंगे, एक भी टुकड़ा, एक भी राख कहीं आपको फेंकना नहीं है। उसको किसी अच्छे पात्र में रख करके बहते हुए नीर, यानी कि पानी में, चाहे नदी हो, नाला हो, जो भी कुछ हो, स्थायी ना हो कि आप कहीं गड्ढे में डाल दें, कहीं उतार दें, ऐसा कुछ नहीं। चलते हुए पानी में आप उसको प्रवाहित कर देंगे तो मंत्र आपका सिद्ध हो जाएगा। फिर आपके पास अगर कोई रोगी आता है तो आप थोड़ा सा रुई ले लीजिए और जब करके नाक में छुआ दीजिए दोनों तरफ, उसका सर्दी जुकाम बंद। छोटे छोटे बच्चों के पसली चलती है,
कोई काजल से काटता है, वैसे इससे आप करेंगे तो पसली में लगा दीजिए, नाक में लगा दीजिए, धीरे धीरे उसका सांस लेना, पसली लेना आराम से ठीक हो जाएगा। सर्दी बड़ी से बड़ी, चाहे जितने से बड़ी सर्दी हो, इस मंत्र से ठीक हो जाएगी। ना कुछ खिलाना ना कुछ खिलाना, केवल घी पे आप परिमंडित करेंगे, दोनों नाकों में लगा देंगे। जय सीताराम, नमस्कार। यूट्यूब चैनल पे हम सभी का स्वागत करते हैं। अगर आपको वीडियो हमारा पसंद आता है तो थोड़ा इसको आगे बढ़ाएं। जो एकदम कम पैसे वाले हैं, गरीब हैं, अगर दवा नहीं करा सकते हैं, ऐसे व्यक्ति के लिए वीडियो आप ट्रांसफ़र कर दें, उनको दवा की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। A-Z किसी भी दवा की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर इसको ठीक से जब तक के सिद्ध कर लिया जाए तो। जय सीताराम, नमस्कार।